अगर पॉपिंग नहीं कराया तो दूध ऊपर आएगा। जब दूध ऊपर आएगा बच्चा खुद से नहीं बैठ पाएगा, बोल भी नहीं पाएगा कि ऊपर आ रहा है, मुझे वॉमिटिंग करना है। तो ऊपर दूध आएगा तो जो फूड पाइप से ऊपर आएगा उसके बाजू में ही विंड पाइप है, तो वो विंड पाइप में ट्रैकिया में जाने के चांसेस रहेंगे, उसको बोलते हैं एस्पिरेशन। अगर दूध फूड पाइप से विंड पाइप में जो हम सांस लेते हैं वहां पे चला गया तो फेफड़ों में हवा की जगह दूध जाएगा, फिर आप हॉस्पिटल भी नहीं पहुंच पाओगे।